सो गाइस फाइनली आज हम आ चुके हैं सीजन 4 ऑफ अटैक ऑन टाइटन। तो आज सीजन 1-4 का एपिसोड 1 देखने जा रहे हैं एंड आई होप सो मजा काफी ज्यादा आए एंड आप लोगों को भी आएगा। तो पूरी वीडियो देखना, चैनल पे न्यू सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब कुछ कर देना फटाफट से। एंड हाँ, ये लास्ट सीजन है तो साथ में एंजॉय करते हैं, लेट्स गो। और ये दिन हो चुका है, पक्षी उड़ रहे हैं, चील कौवे उड़ रहे हैं। यस, ये कौन है? This is no place to be right now. ओ भाई, ये किसी तरह की वॉर चल रही है। आहा, You've got wings. Use them. Falco! Falco! Why are you here? Good. यहाँ गोलीबारी चल रही है भाई। ओह, उसकी गांड में गोली लगी है भाई। इसका मशीन गन चल रही है बेटे। वो खूब उसकी भी खोपड़ी में लगी भाई। बस इनके नहीं लगेगी या लगेगी, आई डोंट नो। बट मेरे को समझ नहीं आ रहा ये वॉर में, ये अटैक ऑन टाइटन भी स्टार्ट किया है ना मैंने, हैं? अटैक ऑन टाइटन सीजन 4 एपिसोड 1 ही चल रहा है ये। The Eldian advance squad has been wiped out. But he took a direct hit from an artillery shell and got blown to bits. What of the trench? It's hopeless. We can't dig any further. मतलब उनकी कहानी खत्म हो चुकी है यहाँ से। अब हम एल्डियन की कहानी सुनेंगे। You watch your tongue with Commander McGann. But sir, if things keep going like this, Falco, you look like you're drunk. Guess he must have hit his head pretty good. How much of the last 4 years do you remember, Falco? You know we're at war, right? Who are you? Where am I? उसके सर पे चोट लगी है, वो भूल गया है भाई सब। Wasn't I just flying around with a couple of swords in my hands? Like that. And there were Titans too. Okay. It sounds like we're gonna have to re-explain the entire operation. Just do your best to keep up, Falco. Here goes. This war's dragged on for 4 years now. But with this battle, we can end it. 4 साल से चल रहा है ये वॉर। All we have to do is capture Fort Slava. Well, to be exact, we have to destroy the Mideast Allied forces fleet in the harbor beneath it. Once those ships are sunk, we'll have won this war for Marnie. Okay. But Fort Slava defends the high ground overlooking the harbor, which means there's no attacking that fleet from land without control of the fort. Okay. So why can't the Marlian fleet just attack them from the sea? Come on, Sophia. Do you really think we can count on that navy to do a thing? It took them 4 whole years. ये बच्चे हैं वे, बच्चों को वॉर में लगा रखा है इन लोगों ने। भाई उसका सर फट जाएगा, वैसे ही फूटा पड़ा है वो। Screw every single one of those stupid incompetent cowards. Calm it down before you squeeze Falco's head off. Sorry. So what gives? Why did they send us to the front lines? It's not like 4 warrior candidates can make a real difference. First of all, you can speak for yourself. Second, they want to judge us. They're choosing their next warrior. The time is almost here. Commander McGath chose the front lines for the location of our final test. Final test में तुम्हारी सबकी गोलियां लगने से मौत होने वाली है, मेरे को ऐसा लग रहा है। हाँ, ये मैं समझ गया कि हम पुराने टाइम में हैं, प्रेजेंट टाइम नहीं है, ये पुराना टाइम है। Attack on Titan final season, yay, let's go. Episode 60, the other side of the sea. और यहाँ पर वॉर हो रही है, लाशें पड़ी हुई हैं और ये लोग सैनिक अंदर हैं। टाइटन, the armored titan. I wonder which one of us it'll be. Shut up. No, you don't. You've made it perfectly clear that you don't think any of us come close to you, Gabi. Well, yeah, that's because you don't. True. Gabi has us three soundly beat. Not in terms of grades, she doesn't. No, they don't care about our grades, Udo. It's like I keep telling you, the difference between me and the three of you is that I'm prepared to shoulder the fate of us Eldians and purge that island of devils who've only made us suffer. I'll slaughter every one of them. I'll win that war and prove to the world they don't have to fear us anymore. That the only Eldians left are good Eldians. I won't be defeated.
Not until everyone in the internment zone is set free. Hey, just what are you doing with those? ये क्या लेके जा रही है सब? Right? It won't work, Commander McGath. If we try to take out the railway tracks with nothing but infantry, we'll get mowed down by machine gun fire before we can do a thing. Rail track भी है, मतलब रेल गाड़ी भी बना रखी थी इन्होंने. On top of that, they have artillery supporting them from inside the fort. Bombard us, my neighbor. Okay. It's only a matter of time before shells start raining down on our heads. It sounds like you have an idea. Go on. Yeah, Arvin ki tarah lag raha hai. We need to unleash Jaws and Card now. Galliard and Peak should be able to do it. They can wipe out the enemies in the trench and the pillbox in the blink of an eye. Won't work. They'll beat us if we're playing our cards the wrong way. Commander McGath, it's coming through now. Kya aa raha hai? What is it, sir? A train. Armored train. Tope hai ve. Train hai, tope hai. They're the Allied forces' newest weapons, anti-titan cannon. They fire 150mm armor-piercing shells, capable of bringing down a titan with a single shot. Even one of them. Itni tagdi machine bana rakhi thi bhai unhone. But both of our titans are incredibly faster. The odds of them getting hit in the neck are so. And what if it happens? We'd lose a warrior, and the power of yet another titan. Plus, there's no guarantee that we'd be able to reclaim that power. That's right. We'd be repeating the mistake we made when we tried to take the founding titan 9 years ago. We're two titans down. We need to protect the ones we have left. The loss of the colossal collapse in Marley's strength. That sparked this war and delayed the Paradis operation. What is it that makes our motherland the great empire it is today? The nine, sir. Or the seven. Five now. And our nation won't last if we keep throwing them away. इनके पास टाइटन की पावर है और वो टाइटन से लड़ने के लिए उन्होंने वो सब मशीनरी बना रखी है। तो मतलब अब टाइटन जाएंगे लड़ने के लिए। What's the matter, Eldian? Are you not loyal soldiers who have sworn to fight and die for Marley? सीधा मैं तो कसम में याद दिला देते हैं। 800 Eldians here to atone for the past and serve our motherland with honor. सबकी ऑनर की फटी पड़ी है भाई जबरदस्ती वॉर में घसीटे हुए लोग हैं साफ पता चल रहा है अबे इनको चूतिया काट के ना इनको लड़वा रहे हैं जानबूझ के और वो बॉम्ब लगा रखे हैं इनके शरीर पे You may be spawn of the devil, but through your actions here, you could cleanse yourselves of that disgrace. This is your chance to honor and be honored in turn by our motherland. Prepare to prove your worth. जबरदस्ती लड़वा रहे हैं लोगों को वो भी मरने के लिए मारने के लिए नहीं soldiers to take out those tracks then so be it but the tracks must be destroyed as long as that armored train is prowling the fort's perimeter Neither beast nor armor can be called upon to finish the job. Yeah, I know, but... Look, Colt, you're the chosen successor of the Beast Titan. You need to take a page from Zeke's book and learn what it means to lead. Perfect. We can destroy the tracks and the train. Why don't you let me handle this, sir? Huh? Ta-da! If you let me, I'm sure that I can take out that armored train by myself. Hey, wait. You're too valuable an asset. This country spent a lot of money to train you. Denied. It's true. I'm super valuable, especially compared to Honestly. एक होता है ना हर जगह कि अपने आप को बहुत तेज समझता है, बहुत इंटेलिजेंट समझता है, वो है ये. I pull this off. You can take out the train without needing to sacrifice that 800 man. Why to boy 800 Eldians ki bali chadhane wala hai sirf ek train ko tabah karne ke liye wo bhi unke khilaf unki marzi ke khilaf ye sala Sir, if you really think I'm more valuable than 800 Eldian infantrymen, I get it. To think that you sacrificed that many soldiers just for me. I knew you loved me deep down, but I didn't know how to. भेज रहा है इसको no. God, mark my words.
मेरे को लग रहा है ये मरेगी, मरेगी ये, देख लेना 200% मरेगी ये, ये इतना बोल रही है ना जब से। What are you doing? My plan won't work if I'm in uniform, sir. With your permission, I'd like to remove my armband as well. इसका प्लान तो तगड़ा लग रहा है, इसने प्लान तो ज्यादा तगड़ा बना रखा है, लेकिन मेरे को लग नहीं रहा इसका प्लान काम करेगा। There's someone coming. Look there. Oh, ये ऐसे बन के आ रही है। Looks like she's trying to surrender. Yeah, right. Don't trust that she could be Eldian. She's limping, as if she's wounded or something. Maybe her foot's been shackled. वो पीछे बॉम्ब लटका के ला रही है। देख रहे हो भाई इतनी तेज पे बन रही है। Shoot her before she transforms. I don't shoot kids. You've got the gun. If you want to shoot her, do it. Shit. Oh, oh. नाटक देख रहे हो भाई साहब, नाटक। और ये इसने खोल दिया। और ये फेंकने वाली है वो ट्रेन के पास। ये प्लान भाई मेरी फट रही है, काम वो कर रही है, फट मेरी रही है कि होगा कि नहीं होगा। Who cares? Shoot her. हैं? और इसने फेंक दिया। और ये बूम कर दो, दोनों दब के मर गए मां। She pulled it off. Gayard, you're up. भाई मानना पड़ेगा इसको यार, गजब थी यार ये, मानना पड़ेगा वे। ओ ये मोटा बच गया। We should kill every one of you on sight. You can do it. भाग गाबी, नहीं तो तेरे अंदर गोलियां भर जाएंगी। नहीं ये गया बचाने, नो इसको लगेगी, इसको लगेगी। ओ ये कौन सा टाइटन है भाई, गैलियर्ड। मतलब ट्रेन गया और ये टाइटन, ये खत्म भाई साहब, वॉरियर टाइटन है इसमें। और ये क्या है? Our forces have disabled the armored train. We can now commence the airborne assault. Airborne assault, यानी अब एयर स्ट्राइक होगी। Zeke will be our spear and Rhina our shield. इसमें मेरा दिमाग खराब हो रहा है, इसमें ना सारे करेक्टर ऐसे लग रहे हैं देखे हुए, पुराने में भी ऐसे ही है। और ये अब वापस जा रहे हैं, ये कैनन कैनन मार रहे हैं, यहाँ से ये आर्मी जा रही है, तो जो जो डिफेंस कर रहा है उस पर ज़्यादा वो है भाई, देख रही हो क्योंकि वो सामने से एकदम टारगेट ला। ये देखो भाई से, भाई यहाँ से देखो ना कितनी सारी है। एक ही टाइटन अटैक कर रहा है बस, और ट्रैक भी खराब कर रहा है साथ के साथ। अरे यार एक चला है। ओ ये वो वाला टाइटन है जो बीस टाइटन उसके ऊपर रहता है ना सामान होता है। ये भाई खून खराबा भाई, ये मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कि टाइटन के साथ इंसान लड़ रहे हैं साथ में। लेकिन अभी तो टाइटन जिसको देखो खाने वाले होते, ये इसको खिलाया। Come on, you know, this guy's done. He's in no shape to fight anymore. Udo, can you spare a tourniquet? Here. Dumb brat. Should have just finished him off. Is this supposed to be your big selling point, Falco? ये उसको बचा रहा है। Outshine the girl who just won this battle for Gnarly by being a stickler for the laws of war. This won't help you earn the armor. I don't care. You're such a weirdo. He's saying something. भाई कोई इतना आरामी होता है, कोई इतना अच्छा होता है कि साले एनिमी को बचा रहा है वो। Doesn't need to be afraid. Do not touch me. I'll be tainted. You filthy devil. Don't touch me. I'll be tainted.
और ये फ्लेयर किस लिए, और ये ले वो बंदूक पे चल रही है फुल रिट्रीट के लिए। ओके मतलब अब कुछ और भी ज्यादा बड़ा होने वाला आई थिंक सो। क्या बिगिन, ये देखो ये देखो ये आर्मी है। भाई बैकग्राउंड म्यूजिक चल रहा है एकदम तगड़े वाला। और ये सब है क्या बट भाई इनके पैर बांध रखे हैं और ये इनको पैराशूट से नीचे गिरा रहे हैं, करने क्या वाले हैं ये लोग। और ये लीडर है, ये लीडर वही है वो। ये सारे टाइटन हैं भाई, दिमाग खराब हो जाए भाई। टाइटन फेंक दिए भाई उनके पैलेस में सीधा। और वो वही था ना, वो जो बीस टाइटन बन रहा है ना, वो वही है, बीस टाइटन है वो जो हमको देखने को मिला। और इन्होंने सीधा के सीधा फॉक बैस क्या टाइटन ही फेंक डाले सारे के सारे पूरे इनके किले में। कहे सालो तुम भाई, ये सीजन फोर का फर्स्ट एपिसोड है। मेरा दिमाग खराब हो रहा भाई सही में। दिस इज द सीजन फोर फर्स्ट एपिसोड एंड ओ ये भी मस्त था भाई। टाइटन क्या मर रहे, लेकिन ये आ रहा है आधे मर गए टाइटन। लेकिन ये फिर भी जो एंटी टाइटन कैनन है ना, ये बड़े तगड़े लग रहे हैं। उनके गर्दन से छाती में पूरा ब्लास्ट हो जा रहा है। अब ये कुछ करने वाला है, अब ये कुछ करने वाला है। ये कौन सा बनने वाला है, ये कोलोसल बनेगा मेरे को लग रहा है। आर्मर्ड को तो मेरे को नहीं लगता उतने भाई साहब। सालो जितने देर में तुम फायर करोगे उतने देर में तुम्हारे पास एक से एक चीजें हो रही हैं। उड़ा दिया उसने आर्मर ट्रेन। आमने सामने नो, ये आ गया ये वाला टाइटन। तो हमको ना तो पूरे सीजन 3 तक देखने को नहीं मिला ना, बाकी सारे तो देखने को मिले। ऐसा लग रहा है सीजन 4 के 30 एपिसोड है ये, पहले ही एपिसोड में सब खत्म कर देंगे तो 30 में क्या दिखाएंगे। अब ये है मेन बीच टाइटन, ये है जो कि अभी तक है। ये रहा बीस्ट टाइटन।
ये वाले एपिसोड से मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं टाइटन की तरफ से हूँ भाई, पता नहीं क्यों। ये क्या करने वाला है? ओ बोट है ना सारी, वो जो है वो तो वो कुछ तो मिसाइलें टाइप की है और ये अब फेंकेगा। चार साल लग गए ये वॉर जीतने के लिए, कैसे भाई? ये तो एक ही एपिसोड में सब ये यहाँ से फायर कर रहे हैं ना। ओ भाई डबल आ रहे हैं वहां से, बोट जहाज भी गए लेकिन यहाँ टाइटन्स को भी लगी है। आर्मर टाइटन गया, बीच टाइटन और लोग दौड़े, बीच टाइटन तो सबसे ज्यादा आराम ही है, सब डूब गए और फेंक रहा है। बूम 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 बूम, सारे गए खत्म। टाइटैनिक बना दिया टाइटन ने, सारे जहाजों का डुबा दिया। The Mid-East Allied forces had no choice but to sign a peace treaty on Marley's terms. Hey, or what? I just watched, guys. I don't believe what my eyes. However, the war also made it clear to the whole world that the power of Titans would soon be eclipsed. Knowing this, the leaders of Marley would resolve to obtain the founding Titan as quickly as possible. Thanks to the incomparable bravery of the Marleyan army, Fort Slava fell and the Mid-East fleet was sunk. Hey, मेरे को भी खुशी हो रही है, मैं डुबा है। मेरे को तो पता ही नहीं कौन किस कौन क्यों लड़ रहे हैं सही से, अभी मेरे को ध्यान मतलब आया नहीं है समझ। I don't know यार क्या चल रहा है। To be continued, I know अभी 30 एपिसोड है तुम्हारे सीजन 4 में, लेकिन सालों तुमने सीजन 1 में इतना ज्यादा चीजें दिखा दी। सीजन 1 था भाई वो, सॉरी पहला एपिसोड था सीजन 4 का भाई, इतना ज्यादा खतरनाक। जैसे मतलब सीजन 1 का सीजन एपिसोड 1 स्टार्ट किया था ना मैंने, उससे लगा था भाई सीजन 1 ऐसा हो सकता है तो आगे कितना होगा, तो इतना ज्यादा खतरनाक चीजें देखने को मिली। तो मतलब सीजन 4 का एपिसोड 1 है इतना ज्यादा, तो आगे क्या होगा भाई, आगे क्या करने वाले हैं इन्होंने। और मेरे को ये बताओ कि इन्होंने पहले ही सीजन पहले ही एपिसोड में जो असली लड़ाई थी सारी दिखा दी, तो आगे खैर स्टोरी तो मेरे को पता नहीं, तो मैं कैसे बोल दूं कि तुमने क्या ये सारा दिखा दिया, तो आगे अभी क्या क्या चीजें हैं क्या क्या चीजें नहीं है। लेकिन यार बहुत ज्यादा मजा आया, लेकिन सडनली पता नहीं क्यों मतलब कि मैं ना इस वाले एपिसोड मतलब देखो अपने आप ही मतलब सीजन 3 देखे मैंने, 3 सीजन देखे, उसमें टाइटन पे गुस्सा आता था ठीक है ठीक, हाँ ये मरेंगे ऐसे मरेंगे वैसे मरेंगे तब मजा आएगा ये वो, इतने लोग मार दिए। लेकिन यहाँ पर फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ टाइटन ह्यूमंस के साथ लड़ रहे हैं ठीक है, जो दिमाग वाले हैं वो तो ठीक है वो तो अपने साथ ही को नहीं मारेंगे, जो बिना ब्रेन के वो तो मारेंगे, लेकिन वो भी वहाँ पर है, आई डोंट नो वो कैसे कंट्रोल कर रहे हैं। जो शायद कंट्रोल करने वाला भी एक है जो कि हमारा फाउंडिंग टाइटन है वो, तो वो तो अभी मिला नहीं है, वो कब मिलेगा कब नहीं वो नहीं पता। लेकिन ये सारी चीज़ें ना काफ़ी ज़्यादा थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन भी है, लेकिन मज़ा बहुत ज़्यादा आया, मेरे को बिल्कुल भी बिलीव नहीं हो रहा मैंने क्या देख लिया अभी। सीजन 4 अभी स्टार्ट हुआ है भाई साहब, और ये मेरे को मतलब ये सीजन 4 की पूरी स्टोरी ना पहले की चलने वाली है, 3 स्टोरी जो आगे की चली है अब इसमें जो है पहले की चलेगी पूरी स्टोरी है ना, ऐसा होने वाला है, इसमें हमको कोई देखने को नहीं मिलेगा। बाकी पता नहीं क्या पता आगे का अभी 30 एपिसोड है कुछ भी देखने को मिल सकता है, कुछ भी हो सकता है, आई डोंट नो, लेकिन बहुत ज़्यादा तगड़ी चीज़ें चल रही हैं ठीक है। इसमें बीच टाइटन आर्मर टाइटन सब था, लेकिन आइटम टाइटन मर गया तो अभी वो सब मेरे को आगे देखने से और समझ आएगा कि क्या चल रहा है क्या नहीं। और यही सब चीज़ों की बात कर रहा था मैं कि मतलब यहाँ पर जो वॉर जिस तरीके से दिखाई, बंदूक मशीन गन तोपे कैनन आर्मर ट्रेन वो सब भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आया एकदम, मतलब ऐसा लग रहा है एडवांस हो गए हैं। लेकिन ये जो पुराने टाइम की बातें चल रही हैं यहाँ पर हो भाई, बोलने का तो मैं बहुत सारी चीज़ें बहुत देर तक बोल सकता हूँ, लेकिन यार मज़ा तो
देखने में ज़्यादा है। तो अब सीजन टू सॉरी एपिसोड टू में मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना एंड चैनल को न्यू हो तो सब्सक्राइब करना बेल के साथ। और भी लेटेस्ट चाहिए रिएक्शन के लिए और न्यू एनिमे हम देखने वाले हैं। इसको अब सीजन फोर रहेगा, सीजन फोर फटाफट खत्म करके नया एनिमे पे जाएंगे। तो मेक श्योर सपोर्ट करना बहुत ज़्यादा जरूरत है, अभी सपोर्ट करो। थैंक यू सो मच अगर कर रहे हो तो। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।